हेलो गाइस, कैसे हो? तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके रियलमी के मोबाइल में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जब भी आप कोई भी वीडियो प्ले करते हैं या कुछ भी काम करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का कोई भी साउंड जो है सुनाई नहीं देता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को जो सॉल्व कर सकते हैं। तो इसके लिए ना आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। उसके बाद आपको नीचे जाना है। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये डू नॉट डिस्टर्ब है, आपको देखना है ये जो डू नॉट डिस्टर्ब है कहीं ये ऑन तो नहीं है। अगर ये ऑन है तो आपको इसे ऑफ़ कर देना है। तो इससे होता क्या है कि अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो अगर कोई कॉल करता है या अलार्म होता है तो मतलब इसका जो साउंड है वो आपको सुनाई नहीं देता है। तो आपको इसे बंद कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो साउंड मोड है आपको इस पर क्लिक करना है और इसे आपको रिंग पे सेलेक्ट करके रखना है। अगर आपका ये साइलेंट मोड पे या वाइब्रेशन पे तो आपको रिंग पे सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद ये जो है आपको सभी को ऑन कर देना है। ये देख लेना है कहीं ये बंद तो नहीं है, ये आपको कर देना है। ये तो आपको पता ही होंगे, जो कि नॉर्मल होते हैं सभी को पता होते हैं, पर फिर भी आपको चेक कर लेना है अगर आपको नहीं पता है तो। उसके बाद आपको नीचे जाना है और नीचे आपको जाना है। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, देख सकते हैं, हैप्टिक एंड टोन्स। इस पर आपको क्लिक करना है और इन सभी को ऑन कर देना है। तो इससे होता क्या है कि अगर यहाँ पे इस लॉक साउंड और यहाँ पे टच साउंड, डायल साउंड, स्क्रीनशॉट साउंड ये जो है बंद होते हैं तो ये आपको इनेबल कर देने, जिसके बाद ये जो साउंड है वो आपको सुनाई देंगे। ये आपको कर देने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, ये आपको कर देना है। उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। पर गाइस अगर आपकी प्रॉब्लम जो है इसके बाद फिक्स नहीं होती तो आपको क्या करना है, इसके बाद आपको नीचे जाना है सेटिंग में। यहाँ पे अबाउट डिवाइस पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे अप टू डेट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर आपको देख लेना है कहीं आपका जो सॉफ्टवेयर अप टू डेट तो नहीं है। मेरा जो सॉफ्टवेयर वो पहले से ही अपडेट है, तो अगर आपका अपडेट नहीं है तो आपको इसे अपडेट कर लेना है, क्योंकि इसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम जो है देखने को मिल सकती है। ये आपको कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है रीसेट ऑल सेटिंग। और इसके बाद आपको क्या करना है, रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लॉक डाल देना है। यहाँ पे आपको शायद ब्लैक स्क्रीन, उसके बाद रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। तो ये कर देना है आपको। उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। और एक काम और करना है, आपको अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कर देना है। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल की पावर बटन को कुछ देर तक प्रेस करके रखना होगा। उसके बाद आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा, तो आपको इसे रीस्टार्ट कर देना है, आपको इसे ऊपर कर देना है। पर मैं इसे आपको अभी करके नहीं दिखा सकता हूँ। अगर मैंने कर दिया तो मेरी जो वीडियो है वो कट जाएगी। अभी मैं स्क्रीन रिकॉर्ड करके वीडियो बना रहा हूँ। तो आपको अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको देखना है कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हुई है या नहीं हुई है। और गाइस यहाँ पे ना मैं आपको एक बात बता दूँ, पहले आपको ये कंफर्म कर लेना है कि आपका जो स्पीकर है वो सही है। ऐसा तो नहीं कहीं आपका स्पीकर ही ख़राब हो, तो ये आपको चेक कर लेना है। तो आपको ये जो टिप्स हैं उन्हें आपको सही से फॉलो करना है। उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। पर गाइस इसके बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। नीचे जाना है, नीचे आपको जाना है यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स पे। उसके बाद आपको नीचे जाना है बैकअप एंड रीसेट पे और रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है। और यहाँ से आपको इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करना है, लॉक डाल देना है। लॉक डालने के बाद आपको इरेज डेटा पे क्लिक कर देना है। पर इससे पहले अगर आपका कोई इंपॉर्टेंट डेटा आपके फ़ोन में तो उसका आप बैकअप बना लें, क्योंकि ये फ़ोन रीसेट होने में आपका सारा डेटा चला जाएगा। इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। तो रीसेट करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। तो ऐसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो मैंने आपको जो भी स्टार्टिंग में सेटिंग्स बताई हैं उन्हीं से आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा। पर अगर नहीं होता है तो ये आपको सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।